हाँ लोग आए थे और यहाँ इस चीज़ों को अंजाम दे रहे हैं। अच्छे लोगों का काम नहीं था, फिर भी यहाँ शांतिपूर्ण, यहाँ पर शांतिपूर्ण चल रही थी, यहाँ पर किया गया। আমাদের ডাক্তারবাবু শিক্ষার্থীদের কিছু হয়নি তো? না না, আপনাদের ঠিক আছে? সব সব আমাদের ভিতরে ভেঙে দিয়েছে পুরো, এমনি সব ঠিক আছে। বাপরে, আপনারা ঠিক আছেন? আমি তো বাইরে রাউন্ডে ছিলাম। यहाँ का कंडीशन देख सकते हैं, हजारों के संख्या में ये मॉब आया है, हम लोग पे अटैक भी किया है और इनका मेन टारगेट है कि जो भी एविडेंस है उसको टेम्पर किया जाए। और यहाँ का जो लोकल पुलिस है ये कुछ भी कंट्रोल नहीं कर पाया है, हम लोग पे अटैक किया गया है और ये सारे मॉब की स्थिति आप देख सकते हैं क्या किया है इन्होंने। हम लोग आरजीकर मेडिकल कॉलेज के रेजिडेंस डॉक्टर हैं, इन लोगों ने हम लोग पे अटैक किया, अभी हम लोग छुप के दौड़ के सभी भागे हैं। आप स्थिति देख सकते हैं यहाँ पे, इट इज कंप्लीटली अनकंट्रोलेबल। वी डिमांड सेंट्रल फोर्स आए और हमें प्रोटेक्शन दे।